उत्तर प्रदेश में पिछले 2 दिनों से झमाझम बारिश हो रही है, जिसके चलते लोगों को गर्मी से राहत मिली है और मौसम सुहावना हो गया है। हालांकि आने वाले दिनों में बारिश का सिलसिला लगभग थम जाएगा और लोगों को गर्मी का सामना करना पड़ेगा। अगले और पिछले 2 दिन पहले अच्छी बारिश हुई थी, लेकिन यहाँ पर बारिश का सिलसिला थम सा गया है। आइए जानते हैं आज उत्तर प्रदेश का मौसम कैसा रहेगा। मौसम विभाग ने 20 सितंबर तक राज्य के कई भागों में मौसम गतिविधियां होने का पूर्वानुमान जताया है। इस दौरान मेघ गर्जन के साथ तेज आंधी और आकाशीय बिजली गिरने की भी चेतावनी दी गई है। अलीगढ़ में इस समय गर्मी से लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। पिछले दिनों हुई बारिश से मौसम ठीक हो गया था और राहत मिली थी, लेकिन अब एक बार फिर से गर्मी सताने लगी है। मौसम विभाग की माने तो आज अलीगढ़ में कई जगहों पर बारिश हो सकती है। पूरे दिन अलीगढ़ का पारा 30.4 डिग्री सेल्सियस के आसपास बना रहेगा। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने 22 से लेकर 24 सितंबर तक झारखंड में बारिश होने का अनुमान जताया है। अगले 5 दिनों के लिए मौसम केंद्र रांची ने येलो अलर्ट भी जारी किया है। इस दौरान कुछ जगहों पर भारी बारिश होगी, तो वहीं गर्जन के साथ हल्की से लेकर मध्यम बारिश और वज्रपात होने की चेतावनी दी गई है। कुछ जगहों पर आंधी तूफान चलने की भी संभावना है। राज्य के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के पास हिनू रोड स्थित मौसम केंद्र ने ये पूर्वानुमान जारी किया है। मौसम पूर्वानुमान जारी करते हुए मौसम केंद्र ने कहा कि दक्षिणी पश्चिम मानसून भटिंडा, फतेहाबाद, पिलानी, अजमेर, दौसा और भुज में लौट रहा है। अपर एयर साइक्लोनिक सर्कुलेशन पूर्वी उत्तर प्रदेश और उससे सटे बिहार में समुद्र तल से 3.1 किलोमीटर ऊपर तक फैल रहा है। इसका असर झारखंड के मौसम पर देखने को मिलेगा। मौसम विभाग ने कहा कि झारखंड में मानसून पिछले 24 घंटे के दौरान सामान्य रहा। इस दौरान अनेक स्थानों पर हल्की से लेकर मध्यम बारिश दर्ज की गई। कहीं कहीं भारी बारिश भी हुई। सबसे ज्यादा 85.2 मिलीमीटर वर्षा पलामू प्रखंड के उंटारी रोड में हुई है। सबसे अधिक उच्चतम तापमान 34.1 डिग्री सरायकेला में और सबसे कम न्यूनतम तापमान 20.5 डिग्री लातेहार में रिकॉर्ड किया गया। अब आने वाले दिनों में भी इन राज्यों में मौसम खराब रहने की आशंका है। बारिश की संभावना मौसम विभाग की ओर से जताई गई है। पहाड़ी राज्यों पर भी बारिश आफत बनकर बरस रही है। बारिश वहां पर थमने का नाम नहीं ले रही है। उत्तराखंड से लेकर हिमाचल प्रदेश तक आसमानी आफत लगातार बरस रही है। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा के किन्नौर में आज बादल फटने की घटना हुई, जिससे कई गांव तबाह हो गए। इससे पहले उत्तराखंड से ही ऐसी खबर सामने आई थी, जहां राज्य की राजधानी देहरादून के सहस्त्रधारा में बादल फटा था। इससे कई घर तबाह हो गए थे, होटल बह गए थे। इससे व्यापारियों को भारी नुकसान हुआ था।